हेलो दोस्तों, मैं रिंकू। मेरी चैनल माय एटीट्यूड रिंकू में आप सबका स्वागत है। अगर इस चैनल में आप नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि मेरे सारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे। जैसे आप लोगों को पता है, अभी ठंड का मौसम चल रहा है और इस मौसम में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सर्दी, खांसी और ज़ुकाम की शिकायत होती रहती है। इसी परेशानी से राहत पाने के लिए मैं आज आप लोगों के साथ एक घरेलू नुस्खा शेयर करने वाली हूँ। इस नुस्खे को कैसे बनाते हैं, सारे प्रोसीजर और क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए, ये सब मैं आज इस वीडियो में बताऊंगी। वीडियो को प्लीज़ स्किप मत कीजिए, शुरू से एंड तक ये वीडियो को देखिए। और अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो प्लीज़ अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। और ये जो नुस्खा है, ये बच्चे बूढ़े सब ले सकते हैं। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है और ये बहुत इफ़ेक्टिव है। मैं भी यूज़ करती हूँ, मैं अपने बच्चे को भी देती हूँ। चलिए बनाते हैं ये घरेलू नुस्खा। इसको बनाने के लिए हम लोगों को अदरक लेनी पड़ेगी और अदरक को इस तरीके से गैस के ऊपर रख के भूनना पड़ेगा तब तक जब तक ये काला ना पड़ जाए। जैसे मैंने आप लोगों को दिखाए थे कि अदरक को गैस पे रख के जला लेना है। देखिए, जलाने के बाद ऐसा हुआ है। अभी हमें इसके छिलके को निकालनी है। ऐसे एक चाकू की मदद से आप इस छिलके को ऐसे ऐसे करके निकाल के क्लीन कर लीजिए। छिलके को उतारने के बाद ये कुछ ऐसा होगा। अभी इसको मिक्सी में डाल के पीस के एक पेस्ट बनाना है, पर याद रखिए इसमें पानी नहीं डालेगा, पानी नहीं डालना है आप लोगों को। फिर इसके साथ और भी कुछ सामान चाहिए, जैसे गुड़, ब्लैक सॉल्ट और ब्लैक पेपर। चलिए, मैं अब बाकी अदरक को भी छील लेती हूँ, फिर इसका एक पेस्ट बनाते हैं। देखिए, मैं अदरक को छील के मिक्सी में डाल दिया है। अभी इसका पेस्ट बनाऊंगी। अभी मैं कढ़ाई में थोड़ी गुड़ डाल रही हूँ। ये गुड़ सॉफ्ट होने तक हम लोगों को वेट करनी पड़ेगी। अभी मैं ये अदरक के पेस्ट को इसमें डाल रही हूँ। अभी इसको अच्छे से मिक्स करना पड़ेगा। अभी इसके साथ थोड़ा ब्लैक पेपर डाल रही हूँ। ये है ब्लैक पेपर। अब इसको अच्छे से मिक्स करनी पड़ेगी। इसमें मैं थोड़ी सी काली नमक भी डालूंगी।
आप लोग चाहो तो नॉर्मल नमक भी यूज़ कर सकते हो, पर काला नमक से एक टेस्ट और फ्रेगनेंस दोनों ही थोड़ा अलग आता है, तो इसलिए मैं काले नमक यूज़ कर रही हूँ। ये है काले नमक, ब्लैक सॉल्ट। बस इतना ही डाल रही हूँ मैं। अभी देखिए ये अच्छे से मिक्स हो गया है। गुड़ के साथ अदरक, नमक और ब्लैक पेपर अच्छे से भुन गया है। अभी हम इसको ठंडा करने देंगे। ये देखिए, अभी इसको हम ठंडा करने देंगे। ठंडा करने के बाद इसका छोटे छोटे गोले बनाएंगे। देखिए मैं इसको कढ़ाई से निकाल के रखी हूँ। अभी मैं प्लेट पे थोड़ी घी रखी हूँ ताकि हाथ में वो चिपक ना जाए। अभी इसको ऐसे छोटे छोटे गोले के आकार में बना के रख लीजिए। मैं आप लोगों को दिखाने के लिए थोड़ा ही बनाई थी, बट आप लोग चाहो तो ज़्यादा बना के रख सकते हो, ये ख़राब नहीं होगा क्योंकि इसमें पानी थोड़ा भी नहीं मिक्स किया गया है। देखिए मैं अभी पूरे मिश्रण का गोला बना के रखी हूँ। अभी इसको मैं, ये शुगर के पाउडर है, इसमें मैं डाल देती हूँ। डाल के अभी ये देखिए इसको थोड़ा शुगर के साथ कोट कर लीजिए। कोट करने के बाद ये ऐसा दिखेगा। अभी आप इसको डब्बे में भर के रख सकते हो। ये खाने के लिए तैयार है। देखिए अब हमारा सर्दी खांसी ज़ुकाम का जो घरेलू नुस्खा है वो बनकर तैयार हो चुका है। आशा करती हूँ कि आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को अपने दोस्तों से शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि मैं आप लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे वीडियो बना सकूं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।